नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हेल्दी इंडियन किचन में। आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक ऐसा नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप फेफड़ों में जमा कफ को बाहर निकाल सकते हैं। अगर बहुत लंबे समय से आपके फेफड़ों में सूजन की दिक्कत है, गले में इन्फेक्शन की दिक्कत है, गला सूजा हुआ है, आवाज़ भारी हो गई है, या फिर आपको बार बार सर्दी खांसी जुखाम, या फिर अगर आपको अस्थमा या दमा की समस्या है, हड्डियों के बुखार की दिक्कत है, तो इन सारी समस्याओं के लिए आज का जो ये नुस्खा है ये आपको बेहद लाभ देगा। सालों से फेफड़ों में जो जमा कफ है उसे निकालने में ये बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से किसी भी तरह के शरीर के इन्फेक्शन से परेशान हैं तो उसमें भी लाभ मिलेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसे किस तरीके से आपने बनाना है। इस नुस्खे को बनाने के लिए सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर जो पहला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए वो है कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी में भरपूर मात्रा में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर से कफ को निकालने में मदद करते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में करक्यूमिन पाया जाता है। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाने का काम करती है, शरीर से हर तरह के इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करती है। इसके अलावा इम्यूनिटी को भी बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। अगर आप कच्ची हल्दी का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके हड्डियों के बुखार को तो दूर करती ही है, साथ ही साथ आपके लीवर की सूजन को भी कम करती है, आंतों में जमा इन्फेक्शन को भी साफ़ करने का काम करती है, जो गंदगी इकट्ठी है उसको निकालने में काफ़ी मदद करती है। इसके अलावा ये खून को साफ़ करने का काम भी करती है। तो अगर आप बहुत लंबे समय से खून की कमी या फिर खून की खराबी से परेशान हैं तो उसके लिए भी आपको ये बहुत लाभ देती है। कितनी मात्रा में लेनी है चलिए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपने एक पैन लेना है और उसके अंदर ये जो हल्दी हमने ली है इसे अच्छे से धुलकर साफ़ कर लें और पतले पतले टुकड़ों में काट लेना है। आधा इंच लगभग आपने जो हल्दी है उसको काट लेना है। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं इसको। इसके बाद जो दूसरी चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है अदरक। अदरक भी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, शरीर से सूजन को कम करने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये फेफड़ों की सूजन और कफ को निकालने का काम भी करता है। अगर आपके गले में इन्फेक्शन है, आपको साइनस, दमा, अस्थमा का प्रॉब्लम है, तो ऐसे में भी आपको अदरक का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये आपके डाइजेशन को भी इम्प्रूव करने में मदद करता है, शरीर से सूजन को कम करने में मदद करता है, जोड़ों के दर्द के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पर आधा इंच आपने अदरक का टुकड़ा छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है, या फिर आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगली चीज़ आपने यहाँ पर इस्तेमाल करनी है चलिए वो आपको बताते हैं, लेकिन ध्यान रखना है मात्रा सिर्फ आधा आधा इंच ही रखनी है। आधा इंच आपने हल्दी लेनी है और आधा इंच ही लगभग आपको अदरक की ज़रूरत होगी। इसके अलावा जो अगली चीज़ हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो भी आपको बहुत लाभ देती है। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तेज़ पत्ता की। तेज पत्ता में भरपूर मात्रा में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि शरीर से कफ को निकालने में बहुत मदद करते हैं। अगर आप बहुत लंबे समय से हड्डियों के बुखार से परेशान हैं तो उसके लिए भी आपको तेज पत्ते का सेवन करना चाहिए, ये बहुत लाभ देता है। अगर यूं भी एक गिलास पानी में आप एक तेज पत्ते को तोड़कर रात भर के लिए भिगो कर रखें और अगले दिन सुबह इसको छान करके पी लें तो ये भी आपके फेफड़ों से कफ निकालने में मदद करता है। इसके अलावा अगली जो चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है 4 किशमिश आपने लेनी है। ये शरीर से खून की कमी को तो दूर करती ही हैं, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि ये शरीर में जमा गंदगी को भी बाहर निकालने में मदद करती हैं। तो अगर आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं तो किशमिश का सेवन ज़रूर किया कीजिए। और इसी के साथ अगर आप इसका इस्तेमाल यहाँ पर करेंगे इस नुस्खे में तो ये एक हल्की सी मिठास भी देंगी इस नुस्खे को, जिससे आपको पीने में आसानी होगी और ये फेफड़ों की सूजन को कम करने में भी बहुत मदद करती हैं। तो मात्र और मात्र आपने या तो 4 या 5, इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करनी है। तो इनमें 4 किशमिश हम ऐड कर देंगे। अगली जो चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो भी आपको बेहद लाभ देती है। हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं लगभग आधा चम्मच। आपने जो आटा हम यूज़ करते हैं गेहूं का, उसके ऊपर जो छानस होता है, जो उसका फाइबर होता है, वो आपने डालना है। अगर ये ना हो तो आप इसमें 10 से 12 दाने जो हैं गेहूं के भी डाल सकते हैं। ये हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। 1 गिलास पानी डाल करके आपने इसे पकने के लिए रख देना है। बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर तब तक पकाना है जब तक ये पकते पकते लगभग आधा गिलास ना रह जाए।
तो ये देखिए इसमें अच्छे से 2-4 उबाल आ गए हैं और बढ़िया तरीके से पक चुका है। और अब गैस को आपने बंद कर देना है। ये बहुत ही बढ़िया नुस्खा है, अगर आप इसका मात्र 1 दिन भी इस्तेमाल करते हैं तो आपको काफ़ी लाभ मिलता है। और अगर लगातार 3 दिन तक आप इसका इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये आपके शरीर से कफ को बाहर निकाल देता है और सूजन को भी कम करने में मदद करता है। अब हम इसको छान लेंगे कप में, लेकिन जितना हमने ये बनाया है इतना एक बार में इस्तेमाल नहीं करना है, इसे 2 बार में इस्तेमाल करेंगे। इसको हम आधा अभी लेंगे, लगभग 20 से 30 ml की मात्रा में अभी लिया जाएगा और उसके बाद जो बचा हुआ आधा है उसको आप दोबारा ले सकते हैं। शुरुआत में जब आप लें तो दिन में 1 ही बार लें और ये जो बचा हुआ है बाकी का, इसको आप अगले दिन गुनगुना करके भी ले सकते हैं, ये आपको बेहद लाभ देगा। तो ये देखिए सामने यहाँ पर मैंने लगभग 30 ml की मात्रा में इसको ले लिया है। अब इसमें आप चाहें तो थोड़ी मात्रा में नींबू का रस ज़रूर डालें, क्योंकि नींबू भी जब गर्म पानी में जाता है तो ये हमारे शरीर से कफ को निकालने में और बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद करता है। तो आप चाहें तो नींबू डालें और अगर आपको सूट नहीं करता है तो आप नींबू स्किप भी कर सकते हैं। जब ये सारी चीज़ें नॉर्मल टेम्परेचर की आ जाएं और आपको लगे कि आप इसे पीने में आपको कोई दिक्कत हो रही है, कड़वी या कसैली लग रही हैं, तो आप चाहें तो नॉर्मल टेम्परेचर पर आने के बाद आप इसमें थोड़ा सा शहद भी मिक्स कर सकते हैं। बस ध्यान रखना है ये हल्का गुनगुना हो तभी शहद मिलाना है, गर्म में शहद नहीं मिलाना है बिल्कुल भी। ये आपके शरीर से हर तरह के कफ को निकालेगा, फेफड़ों की सूजन को कम करेगा, इन्फेक्शन को ठीक करेगा, गले के इन्फेक्शन को ठीक करेगा, आवाज़ में अगर भारीपन की दिक्कत है तो वो समस्या दूर करेगा, सर्दी खांसी में आपको आराम देगा, चाहे वो कफ वाली खांसी हो चाहे सूखी खांसी हो, जोड़ों के दर्द में आपको काफ़ी लाभ देगा। दमा अस्थमा की समस्या है तो उसमें भी आपको बेहद लाभ मिलेगा इससे। अगर आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो उसमें भी ये नुस्खा आपको बेहद लाभ देगा। बस आपने एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो सुबह खाली पेट आपने इसका इस्तेमाल करना है और इसे लेने के 1 घंटे बाद तक आपने कुछ नहीं खाना है। उसके बाद आप अपना कोई भी ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। ठंडी चीज़ों का आपने परहेज़ करना है, रखी हुई चीज़ें नहीं खानी है फ्रिज की, चावल नहीं खाने हैं, उड़द की दाल नहीं खानी है या कोई भी ठंडी चीज़ कोल्ड ड्रिंक वगैरह इस्तेमाल नहीं करनी है जब तक आपका कफ पूरी तरीके से नहीं निकल जाता है। दिन में जब भी पीना है हल्का गुनगुना पानी पीना है ताकि कफ को निकलने में आसानी हो और पूरा दिन कम से कम 1.5 से 2 लीटर पानी ज़रूर पिएं। इससे भी कफ बहुत जल्दी बाहर निकलता है, क्योंकि कफ हमारे शरीर में जमा एक ऐसी गंदगी है जिसको जितना ज़्यादा पानी पिएंगे वो उतनी ही जल्दी आपके शरीर से बाहर निकलेगा। तो इसके लिए आप अच्छी मात्रा में पानी ज़रूर पीजिएगा। ये नुस्खा आप मैक्सिमम 3 दिन तक ले सकते हैं, आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको गले में भारीपन की दिक्कत है तो आप थोड़ी मात्रा में मुलैठी भी चबा सकते हैं। मुलैठी आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से बहुत आसानी से मिल जाएगी। तो आज का ये नुस्खा अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा सभी के साथ में, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। चलिए फिर मिलते हैं फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। बाय बाय।